नई वीडियो के साथ हम लेकर आए हैं सुबह का गुड मॉर्निंग। अबे ओ इसा खांसी हो रही, दवाई दुआना चल रहे। चल इलाज करवाने के लिए उसको हॉस्पिटल लेके जाना था, चाहता था, लेकिन खांसी ऐसी आ रही है कि गायब ही हो जा रहा है। आप देख सकते हैं कॉमेडी से भरपूर है। अब हंसते हंसते पेट दर्द करने लगेगा इसकी कॉमेडी सुनते हुए। आप देख सकते हैं भाई कहाँ कहाँ से पकड़ पकड़ कर लेकर आ, लेकिन पकड़ नहीं पा रहा है। खांसी का इलाज अगर आपके पास है तो कमेंट करके बताएं।